तकरीबन 150 नंबर का रेगमाल है। तो इसके ज़रिए आप इस तरह रख लें। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल तकरीबन आखिरी स्टेज पर है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो आज मैं आप लोगों को 12 वोल्ट मोटर के बारे में बताऊंगा। ये 12 वोल्ट का मोटर है। तो ये पानी के मोटरों में इस्तेमाल होता है। इनसे पानी निकालने के लिए इस्तेमाल होता है। तकरीबन 50-60 फुट का पानी आपको बआसानी के साथ निकाल देता है। तो इसमें एक तो ये मसला है कि इसका ये यहाँ पर पॉजिटिव का जो तार है वो निकल चुका है, ठीक है। और दूसरा इसमें ये मसला था कि कभी काम करता था और कभी नहीं चलता था। तो अब इसको खोल देंगे और चेक कर लेंगे कि इसमें क्या मसला है। तो इसको खोलने का बहुत आसान तरीका है। ये आप ये 2 पेच देख सकते हैं, इसको खोल लें। और इसमें 8 नंबर का चाबी लगता है, ठीक है। तो मेरे पास ये 8 नंबर का पाना है, तो इसके ज़रिए खोल देंगे। तो दोनों पेचों को मैंने खोल लिया। अब इसका ये हिस्सा अलग कर दें। तो अब आप देख सकते हैं इसके कार्बन भी बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। और दूसरी बात यह है कि इसमें ये जो पॉजिटिव का तार है वो भी यहाँ से निकल चुका है, ठीक है। तो उसको भी तब्दील करवाएंगे और इसके कार्बन को भी तब्दील कर लेंगे। दूसरा, इसका आर्मेचर आप देख सकते हैं काफ़ी लोड की वजह से काला पड़ा हुआ है और कार्बन की वजह से भी काला पड़ा हुआ है, ठीक है। तो और इसका ये जो कम्यूटेटर है ये भी काफ़ी कार्बन इस पर लगे हुए हैं। और आप देख सकते हैं इस पर काफ़ी कार्बन लगे हुए हैं। तो इसको भी साफ़ कर लेंगे और इसके जो स्लॉट्स हैं उसको भी साफ़ कर लेंगे। आपने सबसे पहले इसके स्लॉट्स को साफ़ करना है। तो मेरे पास ये रेगमाल है, बारीक नंबर का है, तकरीबन 150 नंबर का रेगमाल है। तो इसके ज़रिए आप इस तरह रख लें। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरह साफ़ कर लिया। अभी इसके स्लॉट को साफ़ कर लेंगे। अगर इसके स्लॉट को आपने साफ़ नहीं कर लिया तो इसका ये नुकसान है। तो इस स्लॉट के अंदर कार्बन के ज़र्रात होते हैं जो जो दोनों पॉइंट्स के दरमियान शॉर्ट सर्किट का सबब बनता है, ठीक है। तो आपने इस स्लॉट्स को अच्छी तरह साफ़ करना है ताकि शॉर्ट सर्किट का जो मसला होता है इसमें वो ख़त्म हो जाए। इसमें तकरीबन 20% शॉर्ट सर्किट यहाँ पर पैदा होता है। तो आपके पास इस तरह का पतरी होगा, ये चार्जर डेड चार्जर के पतरी है, ठीक है। जो भी चीज़ आपके पास हो उसके ज़रिए आप अच्छी तरह एक-एक स्लॉट्स को साफ़ करते जाएँ। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके सारे स्लॉट अच्छी तरह साफ़ कर लिए। आप इसको अच्छी तरह देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छी तरह साफ़ हो गए, ठीक है। तो अब इसको मैंने रेडी कर लिया। अब इसको एक साइड पर कर लें। अब बारी आती है इसके कार्बन के हिस्से का, ठीक है। तो एक तो इसका ये जो तार इसके अंदर से निकल चुका है इसको भी रिवाइंड करवा देंगे और इसके कार्बन को निकाल देंगे और इसके अंदर नए कार्बन लगा देंगे। तो आपने सबसे पहले यहाँ से पॉजिटिव का तार निकालना है। तो ये पॉजिटिव का तार है। अब इसको इस सुराख से निकाल लें। ठीक है, तो ये काफ़ी लंबाई है इसकी, यहाँ पर काट लें। अब इस हिस्से को अच्छी तरह साफ कर लें ताकि इस पर अच्छी तरह सोल्डरिंग हो जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसकी सोल्डरिंग करवा दी। अब इसका ये जो कार्बन है ये आप देख सकते हैं बिल्कुल तकरीबन आखिरी स्टेज पर है, ठीक है। तो अब इसको काट लें और इसकी जगह नया कार्बन लगा लेंगे। तो इसको मैंने काट दिया, ये बिल्कुल आखिरी स्टेज पर है। तो अब इसकी जगह नया कार्बन लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये नए कार्बन है। अब इसके अंदर डाल देंगे इस तरह और यहाँ पर सोल्डरिंग करवाएंगे, ठीक है। तो अब इसको यहाँ पर सोल्डरिंग करवाएंगे।
यहाँ पर दोनों कार्बन मैंने रिवाइंड करवा दिए। अब इसमें फिट कर देंगे। अब इसके कार्बन फ्रेम में डाल दिए। अब ये इसका मोटर है, आर्मेचर है, और बाकी मोटर की बॉडी है, ठीक है। इसके अंदर डाल देंगे। तो अब देख सकते हैं मैंने इसको बंद कर लिया। अब ये पिच है, यहाँ पर लगा लें। अब ये दूसरा पेज भी लगा लें। अब इसको अच्छी तरह टाइट कर लें। दोनों पेचों को मैंने अच्छी तरह टाइट कर लिया। अब इसको चेक कर लेंगे। ये है 12 वोल्ट सप्लाई। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी हो गया, बिल्कुल ओके हो गया, बिल्कुल अच्छी तरह चल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका 12 वोल्ट मोटर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।